हर उस बच्चे के साथ यही होता है जिन्हें कोई अपनाने वाला नहीं मिलता। ये छोटा सा बच्चा हमें सड़क पर इस हालत में मिला था, ना कोई घर ना कोई अपनापन, बस अकेलापन और दर्द। लेकिन हमने उसे सड़क पर नहीं छोड़ा। अभी उसका इलाज चल रहा है और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। लेकिन न जाने कितने बच्चे आज भी सड़कों पर एक घर और परिवार का इंतजार कर रहे हैं। अगर आप कर सकते हैं तो कम से कम एक बच्चे एडॉप्ट जरूर करें, क्योंकि आपके एक एडॉप्शन से किसी की पूरी जिंदगी बदल सकती है।